दोस्तों, दुनिया के कुत्ते ऐसे अजीबोगरीब बातें जिसे सुनकर आप चौंक जाओगे। फैक्ट नंबर 1, यदि कोई दुकानदार किसी सामान का ज्यादा एमआरपी से अधिक कीमत पर बेचते हैं तो इस संख्या पर कॉल करके शिकायत कर सकते हैं। ऐसा करने से ज्यादा कीमत वसूलने वालों पर 5 लाख रुपए तक जुर्माना और 2 साल जेल हो सकती है। फैक्ट नंबर 2, ये देखिए दोस्त, AMPM का पूरा नाम एंटी मेरिडियन और पोस्ट मेरिडियन कहते हैं। फैक्ट नंबर 3, यूट्यूब पर 10 मिलियन सब्सक्राइबर करने वाले विश्व की पहली नेता बने वह है हमारे इंडिया का प्यारे नरेंद्र मोदी। और दोस्तों, आप जाते जाते वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करके जाना। धन्यवाद।